हेलो दोस्तों, आप ये जगह जो देख रहे हैं हांगकांग का है। यहाँ का समुद्र में इतना बड़ा बोट से आप जो देख रहे हैं, यहाँ से आपको सारे दृश्य अच्छे दिखेंगे। इस बोट के ऊपर नदी पैक भी बनाया हुआ है। यहाँ पे बहुत दूर दूर के लोग आके यहाँ पे घूमते हैं, एंजॉय करते हैं और समुद्र का मज़ा उठाते हैं। आप भी यहाँ आके मज़ा उठाना चाहते हैं, इंटरेस्ट है तो जरूर आके एक बार घूमें। यहाँ से आपको पूरे हांगकांग का दृश्य इतना सुंदर लगेगा जो आप आज तक आप नहीं देखे होंगे। आप वीडियो से ही पता कर सकते हैं यहाँ का कितना अच्छा